Hello students, I'm Geeta Chugh. Welcome to my channel Learn English. Today we are going to start with a poem from Beehive. The Road Not Taken by Robert Frost. To get this poem thoroughly, we'll go step by step. At first, we'll know about the subject and the central idea of the poem. Thereafter, some information about the poet, and then stanza-wise detailed explanation of the whole poem. After that, we'll discuss about the poetic devices used by the poet. Thereafter, the summary. And it will be followed by a short quiz to make you completely confident about the poem. So, chaliye students. अब बात करते हैं पोएम के सब्जेक्ट और सेंट्रल आइडिया की. जैसा कि पोएम का टाइटल है द रोड नॉट टेकन, तो हम आसानी से समझ सकते हैं कि पोएट का सब्जेक्ट है द रोड. हियर ही इज़ टॉकिंग अबाउट द रोड विच ही चोज. नाउ बाय दिस चॉइस द पोएट वॉन्ट्स टू ब्रिंग अप द आइडिया दैट हाउ द चॉइसेस वी मेक शेप अ लाइफ. इसका मतलब ये है कि इन रोड्स के सिंबल को यूज़ करते हुए पॉइंट हमें ये बताना चाहता है कि हमारी लाइफ में कई बार ऐसे सिचुएशन आती है जब हमें किन्हीं दो चॉइसेस के बीच में या मल्टीपल अल्टरनेटिव्स के बीच में किसी एक चॉइस को, किसी एक अल्टरनेटिव को सेलेक्ट करना पड़ता है. ड्यूरिंग दैट सिचुएशन वी गेट इन डायलेमा. हमें ये सोचना होता है कि कौन सा डिसीज़न हमारे लिए लाइफ लॉन्ग फ्रूटफुल रहने वाला है. सो बेसिकली द सेंट्रल आइडिया ऑफ द पोएम इज टू एडवोकेट द नीड ऑफ थॉटफुल डिसीजन मेकिंग. अब रोड्स को सिंबल की तरह यूज़ करते हुए पोएट ने किस तरह थॉटफुल डिसीजन की नीड को बताया है, ये हम पढ़ेंगे पोएम की डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के दौरान. उससे पहले लेट अस नो समथिंग अबाउट द ग्रेट पोएट Robert Lee Frost. He was born in 1874 and died in 1963. He was known as National Poet of America and New England's most authentic poet. Now it's time to start with the poem. So, let us move to the stanza-wise explanation of the poem. So, dear students, please be attentive and stay focused. In the first stanza, the poet tells, two roads diverged in a yellow wood, and sorry I could not travel both and be one traveler. Long I stood and looked down one as far as I could, to where it bent in the undergrowth. At first I'll tell you the superficial meaning or the surface meaning, and thereafter the intended meaning of the poet. So here poet says that once he was standing in a yellow wood, means वो एक yellow wood से मतलब यहाँ पे autumn के time में जो forest में leaves का color yellow turn हो जाता है, is talking about that. तो वो ये कह रहा है कि he was standing on a diversion. वो एक ऐसी जगह पे खड़ा था जहाँ पे एक road fork बनाते हुए two roads में diverge हो रही थी, as you can see in the background also. He says and sorry I could not travel both. He says that he felt very bad to see the diversion because this diversion created a confusion for him. He got perplexed that where to go. So and be one traveler, he is saying that I was a single traveler, there was no one else. So I was very confused where to go, which path to select. Long I stood, the poet is saying that he stood there looking at both the roads and looked down one as far as I could. Here he says that he took a long time watching the roads. He looked down the roads as far as he could, to where it bent in the undergrowth, and then finally he found that the road was turning into the undergrowth. अंडरग्रोथ से यहाँ पे मतलब है डेंस थिक ग्रुप ऑफ शर्ब्स, यू कैन से इट फाइन.
शर्ब्स और प्लांट का जो डेंस या थिक ग्रुप जो होता है उसकी यहाँ पे बात कर रहा है पॉइंट। तो ओवरऑल इस पोएम के इस पार्ट का सरफेस मीनिंग ये है कि पॉइंट उस दिन की बात कर रहा है जब वो ऑटम सीजन में फॉरेस्ट में खड़ा था और वहाँ पे उसको एक डायवर्जन दिखाई दिया और वो कंफ्यूज हो गया कि उसको किस रोड को ट्रैवल करना है। एंड ही वॉज द सिंगल पर्सन देयर, सो ही कुड नॉट डिसाइड। इसलिए वो कई देर तक वहाँ खड़ा रहा और एक रोड को उसने बहुत दूर तक देखा। देन ही फाउंड कि वो रोड जो है कुछ अंडरग्रोथ में, बुशेज में, श्रब्स में वहाँ पे टर्न हो रही थी। ठीक है, अब यहाँ पे इस पोएम को लिखने के पीछे पॉइट का जो इंटेंशन है, जो इंटेंडेड मीनिंग है, वो कुछ डिफरेंट है। पॉइट ने यहाँ पे टू रोड्स को एक मेटाफर की तरह यूज़ किया है। इट इज़ एन एक्सटेंडेड मेटाफर, मतलब ये एक फिगर ऑफ स्पीच है, एक पोएटिक डिवाइस है जो हेल्पफुल है कंपैरिजन में। मींस इट इज़ अ फिगर ऑफ स्पीच दैट डिस्क्राइब्स एन ऑब्जेक्ट और एक्शन इन अ वे दैट इज़ नॉट लिटरली ट्रू बट हेल्पफुल टू मेक अ कंपैरिजन। ऐसा कंपैरिजन जिसमें दो चीज़ें आइडेंटिकल नहीं होती लेकिन उनका कंपैरिजन किया जा सकता है। सो यहाँ पे इन टू रोड्स को पॉइंट कंपेयर कर रहा है रियल लाइफ की टू सिचुएशन से, या ऐसी सिचुएशन से जब हमारे पास में दो ऑप्शंस हों और हमें बड़ी वाइसली उनमें से किसी एक ऑप्शन को चूज़ करना हो। सो यहाँ पे पॉइंट ही कह रहा है कि जिस तरह से ये टू रोड्स एक डाइवर्जन उसके लिए कन्फ्यूजन का पॉइंट बन गया, इसी तरह हमारी रियल लाइफ में भी कई बार हमारे सामने दो ऐसे रास्ते होते हैं जिनमें से किसी एक को चूज़ करना, किसी एक ऑप्शन को ऑप्ट करना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है एंड इट मेक्स अस सैड। और फिर हम बहुत टाइम लगाते हैं, बहुत थॉटफुली ट्राई करते हैं अपने डिसीज़न को लेने के लिए, लेकिन बिकॉज हम अपने डिसीजंस के रिजल्ट्स को नहीं जान पाते, बहुत दूर तक भी सोचेंगे तो भी हमें फैक्ट्स का पता नहीं होता कि हमारे साथ फ्यूचर में क्या होने वाला है। सो वी रिमेन सैड एंड कन्फ्यूज्ड। नाउ द सेकेंड स्टेंजा, देन टुक द अदर जस्ट एज फेयर हैविंग परहैप्स द बेटर क्लेम बिकॉज इट वॉज ग्रासी एंड वॉन्टेड वेयर Though as for that the passing there had warned them really about the same. Here the poet tells that he took the other road. The other means the other road. He selected the other road which was just as fair. Means it was very nice. It was very clean. And that's why it was having perhaps the better claim. The reason to choose the other road was it had the better claim. Why? Because it was grassy and wanted wear. Grassy, again it was smooth, and wanted wear means the road wanted to be used. That means nobody had used it before. Thereafter, the poet says, though as for that, the passing there had warned them really about the same. But at the end, or we can say after walking over for some time, he felt that both the roads had been equally worn down by the people walking on them. Fine? Means he says that कि जब उसने दूसरी रोड को देखा तब उसे ऐसा लगा कि दूसरी रोड comparatively ज़्यादा clean है पहली रोड से, and having perhaps the better claim means इसको सेलेक्ट करना उसके लिए बेटर रहेगा। ऐसा उसने इसलिए सोचा क्योंकि वो रोड ग्रासी थी एंड वांटेड वेयर। वेयर का जनरल मीनिंग जो होता है वो होता है किसी भी चीज़ को पहनना या यूज़ करना। यहाँ पे भी वांटेड वेयर से मतलब है दैट द रोड वांटेड टू बी यूज्ड। सो पॉइंट ये कह रहा है यहाँ पे कि जस्ट बिकॉज द अदर रोड ग्रासी और इट नीडेड टू बी यूज्ड, इसे यूज़ किया जाना था, इट वॉज नॉट यूज्ड मच बाय द पीपल, इसीलिए पॉइंट ने अदर रोड को सिलेक्ट किया। इसके बाद में वो ये कहता है दैट द पासिंग देयर,
पासिंग देयर का मतलब कि वहाँ से जो भी लोग गुजरे होंगे उन्होंने भी ऐसा ही सोचा होगा उस फेयर रोड को देख के। लेकिन जब पॉइंट उस फेयर रोड पे कुछ दूरी तक चला तो उसे क्या दिखा, ही फाउंड इट रियली अबाउट द सेम, मीन्स सिमिलर टू द फर्स्ट रोड। मे बी पॉइंट यहाँ ये कहना चाहता है कि जैसे फर्स्ट रोड पर कुछ अंडरग्रोथ बुशेस और प्लांट्स थे, उसी तरह से इस रोड पे भी सिमिलरली आगे जाके एक डेंस ग्रोथ ऑफ श्रब्स एंड ट्रीज वहाँ पे पॉइंट को दिखाई दिया। अब अगर हम बात करें पॉइंट के इंटेंडेड मीनिंग की, तो इट कैन बी कि पॉइंट ये बताना चाहता है कि जिस तरह हमें हमारी लाइफ में जब दो ऑप्शंस दिखाई देते हैं तो हम इजी ऑप्शन को सेलेक्ट करने की कोशिश करते हैं और करते भी हैं, लेकिन कई बार उस रास्ते पे भी हमें उतना ही स्ट्रगल और उतनी ही डिफ़िकल्टीज़ फेस करनी पड़ती हैं जितना कि हमें दूसरे रास्ते पर दिखाई देती हैं। लेट अस मूव ऑन टू द थर्ड पैराग्राफ। एंड बोथ दैट मॉर्निंग इक्वली ले इन लीव्स नो स्टेप हैड ट्रोडन ब्लैक। ओ आई कीप द फर्स्ट फॉर अनदर डे येट नोइंग हाउ वे लीड्स ऑन टू वे आई डाउटेड इफ आई शुड एवर कम बैक हियर। एंड बोथ दैट मॉर्निंग, बोथ मीन्स द टू रोड्स, दैट मॉर्निंग बोथ द रोड्स इक्वली ले, ले मीन्स हियर placed horizontally, the roads looked equal means similar, in leaves no step had trodden black, that means no one had walked over these leaves, trodden black ka matlab hota hai after being walked over the leaves change their color, they turn into black color, the yellow leaves turn into black leaves. So he says that by that morning when he reached there he found that the roads lay horizontally and no one had used that path before the point. Then he says, oh I keep the first for another day. Now his contemplation is complete. He had made up his mind. He had decided to keep the first road for another day. Yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. अब जैसे ही पॉइंट ने ये डिसाइड किया कि वो फर्स्ट रोड पे किसी और दिन ट्रेवल करेगा, तभी एक सेकेंड थॉट उसके माइंड में स्ट्राइक करती है। वो सेकेंड थॉट क्या है? Knowing how way leads on to way. Poet says that कि वो जानता है कि कैसे एक रास्ता आगे फर्दर अनेक रास्तों में डिवाइड हो जाता है। So he wants to say that how one road leads to another road. That's why in the next line he talks about the doubt that he might not find this way back or he might not have the opportunity to change and select this path. Means वो ये कहना चाहता है कि उसने first path को another day के लिए save रख दिया है, लेकिन वो ये जानता है कि कैसे एक रास्ता आगे जाके चेंज होता रहता है, तो उसे डाउट होता है कि वेदर ही वुड बी एबल टू कम बैक और नॉट। अब इस पोएम के अगर इंटेंडेड मीनिंग की बात करें, इस पाथ के इंटेंडेड मीनिंग की बात करें, तो पॉइंट यहाँ पे ये कहना चाहता है कि जब भी हम किसी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेते हैं तो हमें पूरे डिटर्मिनेशन के साथ उसी पे फोकस करना चाहिए। अगर हम ये सोचते हैं कि हम कुछ समय कुछ टाइम तक इस ऑप्शन को कैरी फॉरवर्ड करते हैं, अगर हमें सक्सेस नहीं मिली तो हम मूव बैक करेंगे, स्टेप बैक करेंगे और फिर दूसरी चॉइस को, दूसरे अल्टरनेटिव को सिलेक्ट करेंगे, देन डेफिनेटली देयर रिमेन्स डाउट। हम ये सर्टेनली नहीं कह सकते कि हम वापस उस जगह पे आके अपने आप को स्टैंड कर पाएंगे या नहीं। नाउ वी आर गोइंग टू डील विद द लास्ट पैराग्राफ ऑफ दिस पोएम। I shall be telling this with a sigh. Somewhere ages and ages hence, two roads diverged in a wood and I took the one less traveled by. And that has made all the difference. I shall be telling this with a sigh. Somewhere ages and ages.
Now, the poet talks about sharing his experience with the future generations. He says, I shall be telling. The word telling here means sharing. This here means his experience. So he says that I shall be sharing my experience with a sigh. The word sigh means a deep breath. Now, this breath may be due to the relief that he felt, or it may be a disappointment. Actually, the poet has created an intentional ambiguity in the poem. Intentional ambiguity ka matlab kya hai? Intentional ka matlab hota hai purposely, means janbujhkar. And ambiguity is something which is not clear, aspasht. To hum ye keh sakte hain ki by using the word sigh, poet ne intentionally is poem ko ek ambiguity di hai. Lack of clarity is there. Wo kyun kiya hai aisa? Aage padhne ke baad pata chalega. So the poet is telling somewhere ages and ages. Ages and ages here means the generations. Hence here used in the reference of in the future. मतलब यहाँ पे पॉइंट ये बात कर रहा है कि वो अपने एक्सपीरियंस को फ्यूचर जनरेशंस के साथ में शेयर करेगा. व्हाट एक्सपीरियंस? द टू रोड्स डाइवर्ज इन अ वुड एंड आई टुक द वन लेस ट्रेवल्ड बाय. अपना एक्सपीरियंस दैट ऑन दैट डे ही ऑप्टेड फॉर द लेस ट्रेवल्ड रोड अमंग द टू रोड्स ऑन द डाइवर्जन. सो हियर द पॉइंट सेज एंड दैट हैज मेड ऑल द डिफरेंस. Here again comes the intentional ambiguity. The word sigh and the word difference, the two have a relation. By putting up the word difference, the poet has not mentioned whether the disappointment, the difference was a pleasing experience for him or it was a disappointing one. Means, ये जो difference poet की life में आया है, उस एक रोड को, उस लेस ट्रेवल्ड रोड को सेलेक्ट करने के बाद में पॉइंट ने ये कहीं पे भी क्लियर नहीं किया है कि ये डिफरेंस उसकी लाइफ में एक बेटर चेंज लेके आया है या फिर उसके लिए डिसअपॉइंटिंग है. इन द सेम वे वी कैनॉट से दैट द वर्ड यूज इन द फर्स्ट लाइन द वर्ड साय वेदर इट इज़ अ साय ऑफ रिलीफ और अ साय ऑफ डिसअपॉइंटमेंट. द पॉइंट हैज़ लेफ्ट दिस टू द रीडर्स. पॉइंट ने ये इंटेंशनल एम्बिगिटी इसलिए इंट्रोड्यूस की है क्योंकि वो हमें रियल लाइफ की सिचुएशंस में लेके जाना चाहता है. अगर हम पोएम के इंटेंशनल मीनिंग की बात करें तो पॉइंट ये कहता है कि एज ऑल टाइम इन लाइफ आवर चॉइसेस डू नॉट प्रूव रॉन्ग. हर बार हमारी ज़िंदगी में हमारी चॉइसेस, हमारे ऑप्शंस रॉन्ग प्रूव नहीं होते. इसी तरह पॉइंट ने भी जिस वे को सिलेक्ट किया है, इट मे बी हेल्पफुल फॉर हिम और इट मे बी डिस्करेजिंग. सो हिज ओनली पर्पस और द सेंट्रल आइडिया बिहाइंड द कंपोजिशन ऑफ द पोएम इज़ टू प्रमोट थॉटफुल डिसीजन मेकिंग. नाउ अबाउट द ऑर्नामेंटेशन और वी कैन से द पोएटिक डिवाइसेस यूज्ड, वी आर गोइंग टू डिस्कस इट स्टेंजा वाइज. In the beginning, the poet has used the words two roads. As I told you earlier, two roads are here taken as a metaphor. Metaphor is again used for comparison. Metaphor ka use kiya jata hai do aisi cheezon ko compare karne ke liye jo dekhne mein ek jaisi nahi hai but they are comparable. Like yahan pe two roads ko मेटाफर की तरह यूज़ करते हुए पॉइंट ने इसको कंपेयर किया है लाइफ की सिचुएशन से, सिचुएशन ऑफ डिलेमा. नाउ येलो वुड, द वर्ड येलो हियर सिंबलाइजेज द सीजन ऑफ ऑटम एंड अगेन ऑटम इज इंडिकेटिंग ब्राइट फ्यूचर अहेड. नाउ सी इन द बिगिनिंग ऑफ सेकेंड थर्ड एंड फोर्थ लाइन द पॉइंट हैज़ यूज द वर्ड एंड. This is called anaphora, the repetition of the same words in the beginning of more than two lines. Remember, it is used in the beginning only. Means anaphora is a literary device where same word is used in the beginning of two or more than two lines. Now, one important thing is left, that is rhyme scheme.
यू कैन सी द एंड वर्ड ऑफ ईच लाइन एंड टेल ईजिली अबाउट द राइम स्कीम. द फर्स्ट लाइन एंड्स विद द वर्ड वुड, देन द थर्ड लाइन विद स्टुड एंड द फोर्थ लाइन विद कुड. सो ए. देन द सेकेंड लाइन एंड्स विद द बोथ एंड द लास्ट लाइन ग्रोथ. सो बी. सो द राइम स्कीम इज ए बी. नाउ अबाउट द सेकेंड स्टेंजा. लुक एट द थर्ड लाइन एंडिंग विद द वर्ड्स वॉन्टेड वेयर. वॉन्टेड वेयर. दे बोथ बिगिन विद द सेम साउंड, विद द सेम कॉन्सोनेंट साउंड. दिस डिवाइस इज कॉल्ड एलिट्रेशन. सो एलिट्रेशन इज वेयर द बिगिनिंग साउंड ऑफ वर्ड्स इज सेम. मे बी टू वर्ड्स और मोर देन टू वर्ड्स, बट वेन द बिगिनिंग साउंड इज सेम वी से दैट एलिट्रेशन इज यूज हियर. वन मोर थिंग, personification is also used here as wanted wear, wanted to be used. This is a human characteristic or the characteristic of living thing which is now attributed to something non-human or non-living. So the attribution of human characteristic to something non-human is called personification. How can a road desire something? How can a road want something? But yahan pe poet ne show kiya hai the road wanted itself to be used. सो जब एक नॉन लिविंग थिंग को लिविंग एट्रीब्यूट्स दिए जाते हैं दैट इज कॉल्ड पर्सोनिफिकेशन. नाउ स्टेंजा 3. लुक एट द थर्ड लाइन. ओ आई कीप द फर्स्ट फॉर अनदर डे. कैन यू गेस विच पोएटिक डिवाइस इज यूज्ड हियर? फर्स्ट फोर. अगेन द बिगिनिंग ऑफ दीज टू वर्ड्स इज सेम. सो दिस इज कॉल्ड एलिट्रेशन. Now the fourth stanza. Look at the second line. Somewhere ages and ages. Here the word ages is being repeated. It has been repeated twice. Ages and ages. This literary device is called repetition. Moving on to the third line. Two roads diverged in a wood. We have seen this line in the very first paragraph or the very first stanza of the poem. So this line is again a repetition. Now we have done with the literary devices. Here comes a quiz to test your knowledge, to test your understanding. Please do answer in the comment box. Thank you.